दोस्तों, मैं आज जो है तुलसी के पत्ते की चाय बनाने जा रहा हूँ। देखिए, गमले में मैंने तुलसी का पत्ता लगाया है। ये देखिए, आज मैं इसकी चाय बनाऊंगा, जो कि सर्दी जुकाम खांसी में बहुत ही लाभकारी होता है। देखिए दोस्तों, ये जो है तुलसी के पत्ते की चाय जो है पक रही है। इसमें हमने जो है तुलसी के पत्ते के साथ इसमें आदी डाल दिया है, लौंग डाल दिया है, इलायची डाल दिया है, दालचीनी है, काली मिर्च है, सौंफ है, बड़ी इलायची है और इसमें जो है सूंठ की भी मात्रा है। ये सारी चीज़ों को मिला के मैं इसका जो है मिश्रण बना के तैयार किया हूँ और वही मैं इसमें डाल देता हूँ। देखिए, ये चाय जो है पक के तैयार हो रही है। अब इसको छान करके ठंडा करके इसका प्रयोग किया जाएगा। दोस्तों, ये खांसी, सर्दी, जुकाम, ठंडी में तो ये ज़रूर खाली पेट सुबह पीना चाहिए। मैं तो बराबर पीता हूँ इसको।